Bismillahirrahmanirrahim. Dear students of 7th class, assalamu alaikum. Today we are going to read last paragraph of our unit number 7, Fallacies about Food, written by Bertha Morris Parker. So take out your books and put your fingers on the last paragraph. Remember, first of all I would read out the whole paragraph and then we would start translating it into simple English and Urdu, sentence by sentence. Still another wrong idea about mixing foods is that proteins and carbohydrates should never be eaten at the same meal. Many people think of bread, for example, as a carbohydrate food. It is chiefly a carbohydrate food, but it also contains proteins. In the same way, milk, probably the best single food, contains both proteins and carbohydrates. It is just as foolish to say that one should never eat meat and proteins together as it is to say that one should never eat bread or drink milk. In this way, we have read last paragraph of unit number 7. Now we are going to translate it sentence by sentence. Still another wrong idea about mixing food is that proteins and carbohydrates should never be eaten at the same meal. In this particular sentence, the authoress of this lesson wants to tell us that even today there is another food fallacy about mixing of food, and that is people should never use those foods which contain proteins and carbohydrates. इस सेंटेंस में हमें राइटर ये बताती है कि एक और गलत तसव्वुर खुराक के अमेज़ों के मुतालिक ये है कि एक खाने के दौरान किसी को लहमियात और नशास्तादार ग़ज़ाएँ इकट्ठी नहीं खानी चाहिए, मतलब ऐसी ग़ज़ा नहीं खानी चाहिए जिसमें प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट्स मौजूद हों. Many people think of bread, for example, as a carbohydrate food. In this sentence, he wants to tell us that many people consider food as a single carbohydrate food. इस सेंटेंस में वो कहती है, मिसाल के तौर पर कई लोग ब्रेड को कार्बोहाइड्रेट फूड के तौर पर लेते हैं, ऐसी खुराक तसव्वुर करते हैं जिसमें नशास्ता होता है. इट इज़ चीफली अ कार्बोहाइड्रेट फूड. देर इज़ नो डाउट दैट इट कंटेन्स कार्बोहाइड्रेट्स. इसमें कोई शक नहीं, इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स नशास्ता होता है. बट इट आल्सो कंटेन्स प्रोटीन्स. लेकिन इसमें प्रोटीन्स भी होते हैं, लाहमियात भी होते हैं. शी वॉन्ट्स टेल अस दैट ब्रेड कंटेन्स बोथ कार्बोहाइड्रेट्स एंड प्रोटीन्स. इसमें लाहमियात और नशास्तादार ग़ज़ाएँ होती हैं. इन द सेम वे, इसी तरीके से, मिल्क प्रोबेबली द बेस्ट सिंगल फूड. दूध वाहिद बेहतरीन इंफरादी ग़ज़ा है. कंटेन्स बोथ प्रोटीन्स एंड कार्बोहाइड्रेट्स. शी टेल दस दैट मिल्क इज़ द बेस्ट सिंगल फूड विच कंटेन्स बोथ कार्बोहाइड्रेट्स एंड प्रोटीन्स. वो हमें बताती है कि दूध वाहिद बेहतरीन ग़ज़ा है जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स नशास्ता एंड प्रोटीन्स और प्रोटीन्स लाहमियत मौजूद होते हैं. इट इज़ जस्ट एज फुलिश टू से दैट, ये कहना ऐसे ही अहमकाना होगा, दैट वन शुड नेवर ईट मीट एंड पोटैटोज टुगेदर. जैसा कि कोई शख्स ये कहे कि किसी को आलू गोश्त इकट्ठे नहीं खाना चाहिए. एज इट इज़ टू से दैट वन शुड नेवर ईट ब्रेड और ड्रिंक मिल्क. जैसे ये कहना अहमकाना होगा कि किसी को कभी भी रोटी नहीं खानी चाहिए या दूध नहीं पीना चाहिए. इन दिस पर्टिकुलर passage, she wants to tell us that all the food fallacies, even that were found in the past or they are present even today, they are totally baseless. Inki koi bunyad nahi hai. Now we are going to do exercise of this particular lesson. We are starting with exercise A, meaning in context.
take out your lead pencils. Pick out single words from the passage which mean the same as the following. Now meanings are given to you and you need to search out their words from the proposed paragraph which is written in front of them. आपने उस पैरा से इनके वर्ड्स लेने हैं जो के जो पैरा उनके आगे लिखा हुआ है. क्विक मूविंग, क्विक मूविंग से मुराद है तेज रफ्तार होना. इफ़ यू लुक एट पैराग्राफ नंबर वन इन लाइन नंबर थ्री, फ्लीट मीन क्विक मूविंग, सो यू नीड टू राइट फ्लीट इन फ्रंट ऑफ क्विक मूविंग. नाउ टर्न टू बी ऑप्शन, पीपल हु ईट ह्यूमन फ्लैश. इट इज़ वेरी इजी टू अंडरस्टैंड बिकॉज कैनिबल्स. इफ़ यू लुक एट पैराग्राफ नंबर वन एंड लाइन नंबर फोर, cannibals are the people who eat human flesh. Adam khor. Option C, refined, saaf sutra ya muhazzab. Now turn to paragraph number 2 to search out this word. If you look at paragraph number 2, the second word is civilized, muhazzab. Now option D, replacement mean mutabadil. Now turn to paragraph number 6. If you look at paragraph number 6, line number 2, substitute is the word that means the same as replacement. Basis. Now you need to look at paragraph number 7. Line number 1, foundation, bunyad. Now turn to option F, to form into lumps, giltiyan banna. Now you need to search out paragraph number 7. If you look at paragraph number 7 in the line 5, curdle. Mean the same. Now turn to option G. Difficult to dissolve in the stomach. मेदे में मुश्किल से जज्ब होना, हल होना. If you look at paragraph number 7, it can be found. Its word can be found in line number 5. Indigestible. जो हजम ना हो सके. Now look at option H. Body building substances in foods. खुराक में पाए जाने वाले जिस्म को तामीर करने वाले अज्जा. Look at paragraph number 8 at page 36. In the first line, proteins, lahmiyat. These are the substances which really build human body. Now turn to option I, starchy foods, nishasta dar ghizayein. You need to search out its word in paragraph number 8. In the second line of paragraph number 8, word number 1 is carbohydrates. Nishasta wali ghizayein. Last one is silly. It can be found in the 8th paragraph, second last line, foolish, bevkuf, ahmkana. Now dear students, we are going to do MCQs, page number 37. Number 1, the writer thinks that cannibalism may have started from the belief. Writer ye samajhti hai ki Adam khore is yakeen se, is aqeede se shuru hui thi. Remember students, when doing or attempting MCQs, there is no need to search out the right answer first. Jab aap MCQs ko attempt karte hain, aapko pehle
आपने ये कभी गलती नहीं करनी कि आप उसके सही जवाब को ढूंढने लग जाएं। फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू फिगर आउट दोज आंसर्स विच डू नॉट रिलेट और मैच योर क्वेश्चन, यू नीड टू एक्सक्लूड दैम, आप उन्हें पहले निकाल दीजिए। इफ़ यू हैव लर्न क्वेश्चन नंबर वन, यू माइट नो द आंसर ऑफ दिस फर्स्ट ऑप्शन ऑफ MCQ. Cannibalism might have started from the belief that one would become brave if he would eat his brave enemy. Now we are going to exclude those answers which do not match our question. Writer ये समझती है कि आदमखोरी इस अकीदे से शुरू हुई थी कि that it was brave to eat one's enemies, के अपने बहादुर दुश्मनों को खाना बहादुरी थी. No, it cannot be your right answer. If you look at C, that one would have magical powers if one ate enemies who were brave. के किसी शख्स में जादुई ताकतें आ जाएंगी कि अगर वो अपने बहादुर दुश्मनों को खाएगा. It doesn't match your answer. Option D, that one would be fleet like the deer if one ate deer meat. कि एक शख्स जो है हिरण को खाकर हिरण की तरह तेज़ रफ्तार हो जाएगा. कैनिबलिज्म मीन प्रैक्टिस ऑफ ईटिंग ह्यूमन फ्लैश. डियर का क्या ताल्लुक है ह्यूमन से? सो इफ़ यू लुक एट ऑप्शन बी, दैट वन वुड बी ब्रेव इफ़ वन एट एनिमीज हु वर ब्रेव. यस, इट इज़ योर राइट आंसर कि कोई एक शख्स जो है वो बहादुर हो जाएगा अगर वो अपने बहादुर दुश्मन को खाएगा. यू नीड टू सर्कल आउट ऑप्शन बी. नाउ लुक एट ऑप्शन नंबर टू, वाई वुड सम पीपल बी सरप्राइज्ड, क्यों कुछ लोग हैरान होते इफ़ दे न्यू, अगर उन्हें पता चल जाता दैट सोल्जर्स इन द वर्ल्ड वॉर टू वर सप्लाइड विद टिन टमाटोज, कि दूसरी जंग अजीम के दौरान फौजियों को टिन के डब्बों में टमाटर सप्लाई किए गए थे. इफ़ लुक एट ऑप्शन ए, दे बिलीव्ड दैट टोमेटोज वुड मेक पीपल प्रेटी, वो यकीन रखते थे कि टोमेटोज लोगों को खूबसूरत बना देते हैं. इट डजेंट मैच योर आंसर क्वेश्चन बिकॉज वी डिडंट रीड इट इन द पैसेज, हमने पढ़ा ही नहीं है. नंबर बी, दे बिलीव्ड दैट टोमेटोज वुड इम्प्रूव वंस मेमोरी, वो यकीन रखते थे कि टोमेटो जो हैं वो लोगों की याददाश्त को हाफजे को बेहतर बनाते हैं. नो. सी, दे बिलीव्ड दैट टोमेटोज वर पॉइजनस, क्योंकि वो यकीन रखते थे कि टोमेटोज जो हैं वो जहरीले होते हैं. यस, इट इज़ योर राइट आंसर. यू नीड टू सर्कल ऑप्शन सी. नंबर थ्री, वन मॉडर्न फूड फैलेसी इज़ दैट फिश इज़, एक जदीद खुराक के मुतल्लिक मुगालता ये है कि फिश मछली द ओनली गुड ब्रेन फूड, अच्छी गिज़ा है सिर्फ दिमाग के लिए. नो, ओनली गुड एज अ ब्रेन फूड, सिर्फ दिमागी गिज़ा है, सिर्फ दिमागी गिज़ा जैसी है. नो, नो बेटर फॉर द ब्रेन देन एनी अदर काइंड ऑफ फूड, दूसरी दिमागी गिज़ाओं से बेहतर नहीं है. नो, इफ़ यू लुक एट ऑप्शन डी, बेटर फॉर द ब्रेन देन एनी काइंड ऑफ फूड. यस, इट इज़ योर राइट आंसर कि दूसरी दिमागी गिज़ाओं के मुकाबले में ये उनसे बेहतर है. यू नीड टू सर्कल आउट ऑप्शन डी. नंबर फोर एंड लास्ट वन इज, इट इज़ फैलेशियस टू थिंक दैट वाटर शुड नॉट बी ड्रंक विद मील्स बिकॉज वाटर, ये सोचना मुगालता आ रहा ही होगा कि खानों के दौरान पानी नहीं पीना चाहिए क्योंकि पानी इज़ अ गुड सब्स्टिट्यूट फॉर च्यूइंग, चबाने का बेहतरीन मुतबादल है. नो, इट डजेंट मैच योर क्वेश्चन. नंबर टू, गोज वेल विद फूड, इससे खुराक सही निकली जाती है. नो, हेल्प्स इन द डाइजेशन ऑफ फूड, खुराक के हाजमे में मदद देता है. यस, इट इज़ योर राइट आंसर. यू नीड टू सर्कल आउट सी. इट इज़ द एंड ऑफ माई लेक्चर. इन द एंड आई होप योर टीचर्स माइट हैव सेंट यू ऑल द रेलिवेंट मटीरियल of this exercise regarding question answers, expression meanings. Now I will request you to keep learning them as you need to learn them in order to solve out your assessment sheets. Thank you very much.